नमस्कार दोस्तों, अभी हम सोफ़ा बनाने का काम कर रहे हैं सागवान की लकड़ी में। सिंगल सीट का 2 है और ट्रिपल सीट का 1 है। इसको हम बारीकी से बना रहे हैं। ये अभी फाइनल नहीं हुआ है। इसको फाइनल का नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाएंगे। आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अच्छा लगेगा तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर कीजिएगा। नमस्कार, प्रणाम। अपने से लाए अनिल अपने से लाए अनिल
भैया
भला दिया